ਸਬਜ਼ੀ ਬਣਾਓ ਤੇ ਫਿਰ ਇੰਝ ਦੀ ਬਣਾਓ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਖਾਏ ਤੇ ਉਂਗलियां चटदा रह जाए ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ रेसिपी पूछदा ਜਿਹੜਾ है वो थके ना। आज हम एक ऐसी ही सब्जी बनाएंगे जो बहुत लजीज और मजेदार और जायकेदार बनती है और ठंडी इतनी है कि गर्मी जो है वो सारी खत्म ही कर दे। और अगर इसका फायदा देखें तो इतनी ज्यादा फायदेमंद है कि आपका दिमाग जो है वो बिल्कुल तेज कर दे। तो आज हम बनाएंगे जी कद्दू गोश्त की मजेदार सी रेसिपी। हमारे साथ रहिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू निकी कुड़ी किचन जी आनू खुशामदीद। तो हमने जी लौकी गोश्त बनाना है, कद्दू गोश्त बनाना है, ठंडी सब्जी है और इसके अंदर गर्म गोश्त जो है वो ऐड करते हैं और मजेदार सी चटखारेदार सी हांडी जो वो तैयार करते हैं। तो यहाँ पे हमने जी गोश्त और कद्दू ले लिए हैं। कद्दू को धो के साफ करके काट लेंगे और गोश्त को साफ करके धो के हम प्रेशर कुकर में लगाएंगे। और यहाँ पे हमने लहसुन प्याज फ्रेश ऐड कर देना है। साथ में हमने ऐड कर देना है हल्दी और नमक को। और अगर आपको गोश्त की स्मेल खत्म करनी है तो बड़ी इलायची और दालचीनी आप इसमें ऐड कर सकती हैं। तो हमने 10 मिनट का प्रेशर कुकर लगाना है ताकि गोश्त जो है वो अच्छे से गल जाए। उसके बाद फिर आपने क्या करना है, एक्स्ट्रा जो यखनी है वो उतार लीजिएगा। एक्स्ट्रा यखनी उतारने के बाद आपने इसमें ऐड कर देना है टमाटर। एक अदर टमाटर ऐड कर दीजिएगा विदाउट छिलका। उसके बाद फिर आपने कुटी हुई हरी मिर्चें और अदरक ऐड करना है इसके अंदर। साथ में हमने दीगर स्पाइसेस ऐड करने हैं। इसमें हमने लाल मिर्च ऐड कर दी है, कुटी हुई लाल मिर्च ऐड कर दी है। और अगर दोबारा से हल्दी ऐड करेंगे मजेदार सा कलर लाने के लिए तो वो भी ऐड कर सकते हैं। तो इन तमाम मसाला जात को ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करेंगे। अब देखिए इसमें कोई भी पानी नहीं, हमने एक्स्ट्रा यखनी जो है वो निकाल ली थी क्योंकि बाद में हमें ये कद्दू सिर्फ गिलाने में काम आएगी। तो अच्छे से बुनाई कर लीजिएगा। तो हल्का हल्का सा पानी जो है वो भी खत्म हो जाएगा। फिर आपने इसके अंदर ऑयल जो है वो ऐड कर देना है। मसाले इसके अंदर पक जाएंगे और गोश्त भी अच्छा खासा गला हुआ है। तो हमने यहाँ पे बीफ का गोश्त जो है वो इस्तेमाल किया है और बोनलेस गोश्त है तो बहुत जल्दी से ये गल चुका है और इसके रेशे ना हो जाए, तो इसलिए हमने इसको निकाल लेना है। आपको अपने प्रेशर कुकर का हिसाब होगा तो आप थोड़ा सा गोश्त जो है वो कम ही गलाइएगा ताकि जो बाकी का फर है वो कद्दू शरीफ में पूरी हो सके। जब आप कद्दू शरीफ को प्रेशर लगाएंगे तो गोश्त को भी साथ लगा सकते हैं। तो हमने ज्यादा ही गला लिया गोश्त, तो हमने गोश्त को निकाल लिया है। और एक ये भी ट्रिक है, अगर आपका गोश्त ज्यादा गल जाए तो उसकी बुनाई करें, उसको निकाल लें। उसके बाद फिर कद्दू शरीफ ऐड करें। 2-3 मिनट तक कद्दू शरीफ की अच्छे से बुनाई करें। कद्दू की अच्छे से बुनाई करने के बाद फिर आपने इसमें जो यखनी बचा के रखी होगी वो ऐड कर दे। इतनी ही यखनी या पानी ऐड करना है जिसमें कद्दू जो है वो डिप हो सके। उसके बाद जी 3 से 4 मिनट आपने प्रेशर कुकर लगाना है और कद्दू शरीफ जो है वो भी गल के तो यहाँ पे आ चुके हैं। अब इसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी है उसको खुश करना है और इस तरह से एक्स्ट्रा पानी खुश करते जाएंगे और साथ में चम्मच और डोई के साथ कद्दू को मैश करते जाएंगे। तो अगर तो आप पूरे इसके क्यूब्स खाना पसंद करते हैं कद्दू के तो आप ऐसे ही रख सकते हैं, बट हमें मैश किए हुए कद्दू गोश्त ज्यादा पसंद है तो हमने इनको मैश कर लेना है अच्छे से। इसका पानी जो है वो यखनी वाला खुश्क होता जाएगा और साथ में हम डोई या चम्मच से इनको मैश करते जाएंगे। और आप क्या करेंगी, आप अभी चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इस तरह की मजेदार की चटखारेदार की हांडियां जो है वो आप देख सकें। और यहाँ पे ये देखिए जी कद्दू शरीफ जो है वो अच्छे से मैश हो चुके हैं। मैश किए हुए कद्दू गोश्त का अपना ही जायका और टेस्ट होता है। अब आप सोच रहे हैं मैं बार बार कद्दू को इतनी तमीज से क्यों बुला रही हूँ, इतनी तमीज से इसका नाम क्यों ले रही है, कद्दू भी कह सकती हूँ, कद्दू शरीफ क्यों बोल रही हूँ। तो ये हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा सब्जी है, फेवरेट सब्जी है, तो इसलिए मैं जी इसको इज्जत दे रही हूँ, कद्दू शरीफ कहकर पुकार रही हूँ। तो आप भी कद्दू शरीफ ही बोला करें। अच्छे से जी कद्दू मैश होंगे, अच्छे से उनकी बुनाई हो जाएगी, ऑयल आ जाएगा तो फिर जो आपने गोश्त गला के रखा होगा वो इसके अंदर ऐड कर देना है और इसको ज्यादा हिलाना जलाना नहीं है, बस अच्छे से इसके ऊपर तरी आ जाएगी। फिर आपने आखिरी मसाला जो है वो ऐड करना है, वो है काली मिर्च। काली मिर्च के बिना आपकी हांडी जो है वो अधूरी सी रहती है मजेदार, और अगर जायकेदार बनानी है तो फिर इसमें काली मिर्च जो है वो ऐड करनी होगी। तो बड़े फ्रेश ताजा से हमें कद्दू शरीफ मिले थे और कद्दू शरीफ थोड़ा सा मीठा होता है तो इसका मीठापन खत्म करने के लिए हमने स्पाइसेस जो है वो अच्छे खासे करारे रखने होते हैं ताकि मजेदार सी पंजाबी स्टाइल में, पंजाबी विलेज स्टाइल में ये वाली हांडी जो है कद्दू शरीफ वो तैयार हो जाए। मजेदार सा बेहतरीन सा लंच जो है वो रेडी हो चुका है। गोश्त को ऐड करने के बाद काली मिर्च ऐड की है, काली मिर्च ऐड करने के बाद हमने इसमें हरा धनिया ऐड कर दिया है जो कि इसकी खूबसूरती को 4 चांद लगा देगा। तो यहाँ पे हमारी जी कद्दू शरीफ की हांडी जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। बिल्कुल गला हुआ रेशा रेशा गोश्त है और साथ में ये कद्दू मैश हुए हैं, क्या सोने पे सुहागा हो जाएगा। मजेदार सी सब्जी जो है अगर आप इस तरह से बनाएंगे तो
आपका डिनर या लंच जो है वो बेहतरीन हो जाएगा। ना सिर्फ लंच और डिनर बेहतरीन होगा बल्कि सुबह पराठों के साथ भी ये काफी मजेदार लगेगा। तो आई होप आपने इस वीडियो से काफी कुछ सीखा होगा और कद्दू स्टीव बनाने का ये आसान सा दिलचस्प का तरीका आपको अगर पसंद आया है तो अपने दोस्तों बिलियन ग्यारह से वीडियो शेयर कर दीजिएगा। हमें दीजिएगा इजाजत, अपना रखिएगा ख्याल। हम मिलेंगे आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तो जल्दी से कद्दू स्टीव इस तरह से बनाए। अल्लाह हाफिज।